Okay. Very good morning. Today we will read about tissues. As we have read already about cell in earlier classes. All living organisms are made of cells, as we know. All living organisms are made of cells, as we read in earlier classes. But there is two type of cells, one unicellular and other multicellular. One unicellular and other multicellular. Unicellular organisms, a single cell organism, performed all basic functions. A single cell organism performed all fundamental functions, all basic function. For example, amoeba. A single cell organism, amoeba. Carried out movement intake of foods respiration excretion near about all its requirements is fulfilled in single cell organism. ये अपनी total activity जो perform कर रहा है ये एक ही cell के अंदर, उसी में इसका inspiration भी हो रहा है, उसी में इसका respiration भी हो रहा है, excretion भी हो रहा है, intake of food भी हो रहा है, digestion भी हो रहा है, everything occurs in single cell, is called unicellular organism. Now we discuss about multicellular organism. In multicellular organism, there are millions of cells. Most of cells are specialized for carried out a special function. We can say a group of cell that perform a special function in multicellular organism. Group of cells that is also known as tissues. We read about that. Multicellular organism, they occurs all its activity in different group of cells. So they do it very efficiently. A particular group of cells in multicellular organism is occurs all a special function in a different place in the body, in multicellular organisms. We have seen what is unicellular organism and multicellular organism, what is the difference between them. Now we discuss about tissues, the main topic today. We have to read about tissue.
what is tissue, why it is important for us to know about this. Tissue, a group of cell, a group of cells that are similar in structure and work. Together to achieve particular function, to achieve a particular function, particular function forms a tissue, forms a tissue. What is tissue? A group of cells, a group of cells that are similar in structure and work. सेल्स का समूह, कोशिका का समूह जो संरचना और कार्य में एक हो, जो संरचना और कार्य में एक हो और जो एक खास फंक्शन को कर रहा हो, जैसे डाइजेशन कर रहा हो या एक्सक्रीशन कर रहा हो या ट्रांसपोर्टेशन कर रहा हो, दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ए पर्टिकुलर वर्क, फॉर ए पर्टिकुलर फंक्शन, forms a tissue, forms a tissue. In other meaning, tissue is a cluster of cells that occurs particular function by a group of cells. Now we should know about there are any difference between plant tissues or animal tissues. Any difference? There are any difference between plant tissue and animal tissue? Some difference that is noticeable. Plant tissue commonly stationary. Plant tissue are stationary. They don't move. They don't move. Animal tissue. Animal plant are stationary. Plant are stationary. They don't move. Animal move in search of food, mates, shelter. We can see plant and animal ke andar do par difference hai. प्लांट जो है वो स्टेशनरी है, कहीं पर फिक्स्ड है, खड़ा है,
इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी कंजम्पशन करने की जरूरत नहीं है. देयर इज नो नीड फॉर मोर एनर्जी फॉर कंजम्पशन. बट इन एनिमल दे कंज्यूम मोर एनर्जी एज कंपेयर टू प्लांट. दे कंज्यूम मोर एनर्जी एज कंपेयर टू प्लांट बिकॉज दे मूव इन सर्च ऑफ फूड. बट प्लांट नॉट मूव इन सर्च ऑफ फूड. दे क्रिएट फूड्स इट सेल्फ. दे मूव फॉर मेट्स, लाइफ पार्टनर के लिए, साथी के लिए वो मूव करता है. लेकिन प्लांट को नो नीड फॉर एनी लाइफ पार्टनर. दे मूव फॉर शेल्टर. बट प्लांट को नो नीड फॉर शेल्टर. देयर इज ग्रेट डिफरेंस बिटवीन हियर एंड देयर. यहाँ काफ़ी दोनों में अंतर है. उसी तरीके से प्लांट और एनिमल की ग्रोथ में भी अंतर है. इन दोनों बातों को समझेंगे तो इन दोनों के टिश्यू को हम स्टडी कर सकेंगे. इफ यू अंडरस्टैंड बोथ थिंग्स देन वी कैन डिस्कस अबाउट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्लांट टिश्यूज एंड एनिमल टिश्यूज. फर्स्ट वी अंडरस्टैंड द पोजिशन ऑफ प्लांट एंड एनिमल. ग्रोथ, देर आर टू टाइप ऑफ ग्रोथ इन प्लांट. देर आर टू टाइप ऑफ ग्रोथ. वन मेरिस्टेमेटिक एंड टू परमानेंट. परमानेंट टिश्यू वन टाइप ऑफ टिश्यू. वन टाइप of tissue only permanent. यहां दो तरह का ग्रोथ है. सम टिश्यूज डिवाइड लाइफ टाइम. पूरी लाइफ पौधे में कुछ टिश्यू जो है डिवाइड होते रहते हैं. सम टिश्यूज डिवाइड लाइफ टाइम इन प्लांट. दैट इज कॉल्ड मेरिस्टेमेटिक टिश्यू. Such type tissue that have capacity of division in lifetime, we can say that is meristematic. But some tissues have a definite time, not lifetime, that is permanent tissue. But in animal, all tissues for certain period, all tissues different division for a certain period. Not for lifetime. एनिमल के अंदर जो उत्तकों का जो बंटवारा होता है, डिवीजन जो होता है, एक सर्टेन पीरियड होता है. हाइट आपका एक उम्र में जाके रुक जाएगा, उसके बाद हाइट आपका नहीं बढ़ने वाला. लेकिन पौधे का आप कटिंग करते रहिए, वो बढ़ता रहेगा. जड़ भी किसी वजह से टूटता रहता, वो बढ़ता रहता है. तो कुछ टिश्यूज पौधे में ऐसे हैं जो लाइफ टाइम है, लेकिन एनिमल के लिए एक सर्टेन पीरियड है. उसके बाद इसके अंदर डेवलपमेंट रुक जाता है. उसके बाद उसके अंदर डेवलपमेंट नहीं होगा, बल्कि धीरे धीरे उसके अंदर कमी आएगी. उसके अंदर डिटेरियोशन होगा. उसमें डेवलपमेंट नहीं होगा, बल्कि डिटेरियोशन होगा. तो इस तरीके से इन दो बातों को जब तक हम लोग नहीं समझ सकते, अनटिल अंडरस्टैंड द टू पॉइंट्स, वी कांट अंडरस्टैंड अबाउट टिश्यू टॉपिक्स. तो प्लांट सेल्स के बारे में डिटेल्स में हम लोग कुछ पढ़ने की आज कोशिश करते हैं. नेक्स्ट इन नेक्स्ट क्लास गेट देयर टू टाइप ऑफ प्लांट्स टिश्यूज. वन मेरिस्टेमेटिक एंड अदर परमानेंट टिश्यू एज वी डिस्कस. प्लांट टिश्यूज को जब हम लोग बांटेंगे तो बहुत आसानी से दो पार्ट में पहले इसको हम लोग बांट सकते हैं. टिश्यूज को प्लांट कर दीजिए. प्लांट टिश्यूज जो है दो तरह से हम लोग इसको बांट सकते हैं. वी कैन डिवाइड इट इनटू मेन पार्ट. फर्स्ट मेरिस्टेमेटिक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू एंड अदर परमानेंट टिश्यू.
permanent tissue, मेरिस्टमेटिक टिश्यू को भी हम लोग तीन पार्ट में बांट सकते हैं, एपिकल मेरिस्टमेटिक, मेरिस्टेम, लैटरल मेरिस्टेम, इंटरकैनुई, इंटरकैनुई मेरिस्टेम। परमानेंट टिश्यू को भी हम लोग दो हिस्से में बांट सकते हैं, एक सिंपल सिंपल परमानेंट टिश्यू और एक कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। तो सिंपल परमानेंट टिश्यू को भी हम लोग तीन तरह से बांट सकते हैं, पैरेन्काइमा सबसे पहले कर लें, पैरेन्काइमा, सेकंड को कर लें कोलेन्काइमा, और थर्ड को कर लें स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा कॉम्प्लेक्स टिश्यू को भी दो हिस्से में बांट सकते हैं, फ्लोएम और जाइलम। ये टोटल काइंड्स ऑफ टिश्यूज इन प्लांट यू कैन सी, तमाम प्लांट से टिश्यूज जो हैं इसको मैंने यहां पर डिवीजन कर दिया। एपिकल मेरिस्टेम, लैटरल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। मेरिस्टमेटिक टिश्यू किसे कहते हैं? तो सच टाइप टिश्यूज दैट कैन बी डिवाइडेड फॉर लाइफ टाइम। लाइफ टाइम जिस टिश्यू का डिवीजन हो सकता है उसे हम लोग मेरिस्टमेटिक टिश्यू कहते हैं, हिंदी में इसे हम लोग विभाज उत्तक कहते हैं। हिंदी में इसको हम लोग विभाज उत्तक कहते हैं, जिसमें विभाज करने की क्षमता हो, डिवीजन करने की कैपेसिटी, जिसमें लाइफ टाइम डिवीजन करने की कैपेसिटी हो उसको हम लोग मेरिस्टमेटिक टिश्यू कहते हैं। देयर आर थ्री टाइप ऑफ मेरिस्टमेटिक टिश्यू, फर्स्ट एपिकल रूट्स और एपेक्स, किसी भी पौधे का शीर्ष या किसी जड़ का शीर्ष, ये दोनों के अंदर जो लेंथ के अंदर जो डिवीजन होता है, इसकी लंबाई जो बढ़ती है, दैट इज डिपेंड ऑन एपिकल मेरिस्टेम, या एपिकल मेरिस्टेम पर डिपेंड करता है। एपिकल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट इन द टिप्स ऑफ स्टेम एंड रूट्स, एपिकल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट इन द टिप ऑफ एपिकल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट इन द टिप्स ऑफ स्टेम एंड रूट्स, इंक्रीजेस
length of roots and stem. एपिकल मेरिस्टेम किसी भी पौधे के शीर्ष पर, किसी के पौधे के एपेक्स पे, किसी भी रूट के एपेक्स पे ये टिश्यू होता है। ये इसको आगे की तरफ, जड़ में नीचे की तरफ, आगे की तरफ बढ़ने में इसके हेल्प करता है, मदद करता है। डेट इज कॉल्ड एपिकल मेरिस्टेम। एपिकल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट, कहाँ प्रेजेंट है? इन द टिप्स ऑफ स्टेम एंड रूट्स, रूट और स्टेम के टिप्स पर, बिल्कुल शीर्ष पर ये मौजूद होता है। इंक्रीजेज लेंथ ऑफ रूट्स एंड स्टेम, जिसके वजह से इसका लेंथ और स्टेम बढ़ता है। नाउ वी डिस्कस अबाउट लेटरल मेरिस्टेम। लेटरल मेरिस्टेम द गर्थ ऑफ स्टेम एंड रूट्स the girth of stem and roots increases by lateral tissue, by lateral tissue, इसी को हम लोग कैम्बियम भी कहते हैं। किसी भी पौधे की चौड़ाई जो है वो जो बढ़ती है हर साल, उसके अंदर एक रिंग वॉर्म बनता चला जाता है। जितने इसके अंदर कैम्बियम होंगे उससे इसकी आयु भी हम निर्धारण कर सकते हैं। किसी पौधे को जो आप काटेंगे तो इसमें राउंड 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 बिल्कुल डायमीटर जैसा और इसकी प्रीमाइसिस चारों तरफ रिंग जैसा बना होगा, ये कैम्बियम है। ये हर साल जो डेवलप कर रहा है, इसका डेवलपमेंट किस पर डिपेंड करता है? तो लैटरल मेरिस्टेम, चौड़ाई की ओर, मोटाई की ओर। द गर्थ ऑफ स्टेम, तना और जड़ का घेरा जो बढ़ता है, तना और जड़ का घेरा जो, उसकी मोटाई जो बढ़ती है, इट इज डिपेंड ऑन लैटरल मेरिस्टेम। ये लैटरल मेरिस्टेम पर डिपेंड करता है। तीसरा जो है इंटरकैलरी मेरिस्टेम, तीसरा जो है इंटरकैलरी मेरिस्टेम, ये क्या है इसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन कर लें। इंटरकैलरी मेरिस्टेम एट द बेस ऑफ लीफ और इंटरनोड्स, तीसरा जो था इंटरकैलरी मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम एट द बेस ऑफ लीव्स एंड इंटरनोड्स, ये कहाँ पाया जाता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम? तो इंटरकैलरी मेरिस्टेम जो है, किसी भी पौधे में आप देखेंगे कि जो डन उसका जो ब्रांच निकलता है उसके आसपास दो चने के जैसा, दो ग्राम जैसा गांठ होता है। ब्रांच के नीचे भी देखिएगा, उसके नीचे एक छोटा सा नोड्स होता है, नोड्स। किसी वजह से, फॉर एनी काउज, इफ ब्रांच हैज ब्रोकन, अगर ब्रांच टूट गया या पत्ता टूट गया, तो उस नोड से फिर नए लीफ का, नए ब्रांच का डेवलपमेंट होता है। ये डिवीजन जो है, ये डेवलपमेंट जो है, ये किस पर डिपेंड करता है? तो इंट्राकैलरी मेरिस्टेम पर। इस तरीके से टुडे वी हैव रीड अबाउट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ प्लांट टिश्यूज। देर आर टू टाइप्स, फर्स्ट मेरिस्टेमेटिक एंड सेकेंड परमानेंट टिश्यू। How many types of meristematic tissue? There are three types. First, apical meristem. Second, lateral meristem. Third, intercalary meristem. And how many types of permanent tissue? So there are two types, simple permanent tissue or complex permanent tissue. How many types of simple permanent tissue? There are three types, parenchyma, collenchyma,
एस्कल्काइमा। नेक्स्ट क्लास में इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। और सेकंड टाइप्स कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, ये भी दो तरह का, जाइलम और फ्लोइंग। इन पूरे को पढ़ लेने के बाद हम लोग पूरी तरीके से नॉलेजफुल हो जाएंगे अबाउट प्लांट टिश्यूज। तो प्लांट टिश्यूज जो है, इसका ये जो ट्री है, इसका जो मैंने इसका डिवीजन का जो आपके सामने डायग्राम दिया है, इसको आप उतार लीजिए और इसको अच्छी तरीके से समझ लीजिए। क्योंकि आज हम लोग ने इसके एक ब्रांच पर डिस्कशन कर लिया, एपिकल टिश्यू, लैटरल मेरिस्टेम और इंटरकैली। अगले क्लास में हम लोग पैरेन्काइमा, कोलेन्काइमा, एस्कल्काइमा, फ्लोएम और जाइलम को करके इस प्लांट टिश्यूज को हम लोग क्लियर करेंगे। ओके, एक बायोलॉजिकल फंडा। हमारे पास बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, चूँकि हम लोग बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, बायोलॉजी द साइंस फॉर नोइंग अबाउट योर बॉडी, फॉर नोइंग अबाउट हर्ब्स। हमारे आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, हमारे शरीर के अंदर, हमारे अंग में बहुत सारी ऐसी आवश्यकता है जिसके बारे में हम लोग बायोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। तो व्हाट मीन बाय स्टडी, नॉट ओनली नॉलेज बट ऑल्सो इम्प्लीमेंटेशन। जो नॉलेज है उसको इम्प्लीमेंट करना, दिस इज एक्चुअल मीन ऑफ एजुकेशन। ये असल मानी है किसी भी ज्ञान का। तो आज मैं आपको फिर से सैलिवा थेरेपी के बारे में बता रहा हूँ। सैलिवा थेरेपी, सैलिवा कहते हैं दोनों तरफ जो हमारे लार ग्रंथि होती है उससे जो लार निकलता है उसको सैलिवा कहते हैं। एनी टाइप ऑफ प्रॉब्लम इन योर आई, फार प्रॉब्लम, तुम्हारी आँख का जो दूर का प्रॉब्लम हो या नज़दीक का प्रॉब्लम हो या कंजक्टिविटी हो, किसी तरह का भी प्रॉब्लम आपके आँख के अंदर है, उसके लिए डिफरेंट टाइप का हम लोग गिलास यूज़ करते हैं, नज़दीक वाले के लिए, दूर वाले के लिए। लेकिन आई के अंदर जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, किसी तरह का भी जो डिजीज़ है, उसके लिए बेहतरीन थेरेपी जो है सैलिवा थेरेपी है। बिस्तर पर जाने से पहले आप अपने दांत को बहुत अच्छे से किसी भी तरह के दतमन से धो लें, नीम का दतमन हो या बढ़ का दतमन हो या पीलू का दतमन हो, नहीं तो एक और मैं आपको बता रहा हूँ, केला होता है, केला, केला को थोड़ा सा पेस्ट जैसा बना लें, अब ब्रश से अपने दांत को धो लें। लेकिन याद रहे उसके बाद फिर कुछ खाना पीना नहीं, सो जाएं आप। सुबह में जब उठते हैं तो उठने के बाद बगैर कुल्ला किए, बगैर कुछ किए, आपके मुंह के अंदर जो सैलिवा है, काफ़ी पावरफुल सैलिवा होता है। उस सैलिवा को अगर अपने आँख में 3 बार राइट साइड में, 2 बार लेफ्ट साइड में या 3 बार लेफ्ट साइड में डांट लें, तो आप देखेंगे धीरे धीरे जितने आपके प्रॉब्लम्स हैं आके वो धीरे धीरे निकलते चले जाएंगे। अब कोई इसका साइड इफेक्ट्स नहीं है, ऑलरेडी डेट इज एक्सपेरिमेंटेड। जितने भी मतलब हाँ, सैलिवा का एक बेहतरीन तरीका ये है। सैलिवा से आप अपने आँख के किसी भी प्रॉब्लम, आँख में छोटे छोटे पिंपल्स निकल जाते हैं, बरसात के वक्त में आमतौर पर छोटे बड़े पिंपल्स निकल जाते हैं, इस पिंपल्स को ख़त्म करने का एक बेहतरीन तरीका है सैलिवा थेरेपी। और ड्रॉपर, आई ड्रॉप आमतौर पर लोग डालते हैं, मैं मना नहीं करूँ आई ड्रॉप डालने के लिए, लेकिन सैलिवा थेरेपी इसका कोई साइड इफेक्ट्स नहीं, एक बेहतरीन थेरेपी है जो आपके बॉडी के ज़रिए। उसी तरीके से सैलिवा के बारे में पहले भी मैंने बताया कि पानी जो आप पीते हैं तो पानी को चूस चूस के पीजिए, ताकि आपका सैलिवा जो है वो अल्कलाइन होता है, वो आपके बॉडी के अंदर जाए। जब अल्कलाइन आपके बॉडी के अंदर जाएगा, आमतौर पर जितना डाइजेस्टिव एंजाइम्स है, हार्मोन्स है, वो एसिडिक होता है। और जब अल्कलाइन जाएगा तो एसिडिक को जाकर नॉर्मल कर देगा, तो पेट में गैस नहीं होगा, पेट में कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, यू फील रिलैक्स। ओके, हैव ए गुड डे, थैंक यू।